بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما علماء کرام معزز سامعین دین ماور بہنوں ہمارے اس مسجد کے ذمہ داران اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے ہمیں اور آپ کو آج یہاں ایک خاص مسئلے کو سمجھنے سمجھانے کے لیے اپنے گھر میں اللہ نے موقع عطا کیا ہے اللہ تعالیٰ کا اس پر ہم تمام حضرات شکر کرتے ہیں اور اس کے بعد اپنی جمعیت اور مسجد کے ذمہ داروں کے بھی شکر گزار ہیں کہ جنہوں نے مجلس سجائی اور بسائی ہمارے عزیز شیخ معاذ ہمیں کچھ جو کہنا تھا تمہیدی بھی باتوں بہت کچھ کہہ گئے ہیں اب ان کو واپس سے ریٹرن کرنے لوٹانے کی ضرورت نہیں دوستو اللہ ان کو جو دے خیر دے ہمیں جو کہنا تھا ہمیں اس سے فارغ کر دیا بہت کچھ باتیں بتا کر کے دوستو اللہ رب العالمین نے دین اسلام کی ہر بات مدلل رکھی ہے کوئی چیز اسلام میں بغیر دلیل کے نہیں ہے سمجھے ہر چیز کی ایک دلیل ہے اور ٹھوس دلیل کہا جاتا ہے کہ ہمارے بر صغیر کا سب سے پہلا مناظرہ دلی میں ہوا شاہ عبد العزیز کے زمانے انگریز آ گیا تھا اور سمجھتے ہیں کہ اکبر کے زمانے ہندوستان میں دلی نہیں پہنچا تھا ابھی بس قدم رکھ رہا تھا اسی لیے انگریزوں سے جہاد کا سب سے پہلا فتویٰ بھی کس نے دیا شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ تو اور اکبر کا زمانہ ختم ہوا تھا تو غیر مسلم بہت زیادہ قوت پاور طاقت میں تھے تو کسی نے چیلنج کیا کہ اللہ ہندو تھا کہ اللہ مسلمان مناظرہ کس موضوع پر تھا ہندوؤں نے کہا اللہ ہندو ہے اور عیسائیوں نے کہا اللہ کرسچن ہے اور مسلمان کہتے ہیں اللہ کیا ہے مسلمان ہوگا اب مناظرہ ہوا ہر ایک نے اپنی اپنی دلیل دی جب مولانا سے پوچھا گیا کہ آپ کہتے ہیں اللہ مسلمان ہے آپ ہم سب کی دلیلیں رد کر دیں آپ بتائیں کہ آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ اللہ مسلمان ہے کہا اللہ نے گائے کو ذبح کرنے کا حکم دیا ہے
क्या नहीं समझे? अल्लाह ने कुरान में फद बहु इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तज़बहु बकरा, अल्लाह ने हुक्म दिया तुमको कि तुम बकरा ज़बह करो। अगर हिंदू होता तो कभी अल्लाह गाय गौ माता को ज़बह करने का हुक्म एक चीज भी मुसलमानों में, दोस्तों याद रखना, कोई जो है बगैर दलील की बात नहीं है, हर चीज मुदल्लल है। सहाबी का कौल जरा याद रखें, कहते हैं अल्लाह की कसम, अल्लाह रसूल ने मा मिन शैइन युकर्रिबुनी इलल जन्नत इल्ला अमरनी, हर वो चीज जो जन्नत के करीब तक पहुंचाने वाली हो, कितनी भी छोटी हो, अल्लाह के नबी ने हमें उसको भी बता दिया। और अदना अदना छोटी से छोटी बुराई जो हमको जहन्नम के तक पहुंचाने वाली हो, हमारे नबी ने वफात से पहले पहले उसको भी बयान कर दिया। यहाँ तक कि उड़ते हुए परिंदे में क्या हमारा इस्लाम तालीम देता है, कुरान ने ये भी बयान कर दिया। हम रोज़े नमाज के मसाइल सीखते हैं, लेकिन मुआमिलात में इबादात के मसाइल तो सीख लेते हैं, लेकिन मुआमिलात के मसाइल कभी नहीं सीखते। मुआमिलात जिनका ताल्लुक हो को लिबास से है, मुआमिलात से ताज्जुब करेंगे, ताज्जुब करेंगे हमारी नादानी। हुकूक लिबास में मुआमिलात में बाद मुहद्दिसीन ने सबसे पहले किताबुन निकाह, किसका किताबुन निकाह का तज़किरा किया, और बाद मुहद्दिसीन ने सबसे पहले किताबुल बुजू तजारत का बयान रखा। आप उठाएं सियासत्ता देखें, हदीस की किताबें देखें, कुछ ने बुरूगुल मराम उठा के देखें, किताबुल बुजू के बाद किताबुल तजारा, किताबुल निकाह, और या उसके बाद। यहीं एक शख्स ने यहाँ से तकरीबन 30 साल पुरानी बात बता रहा हूँ, एक शख्स ने अपनी बीवी को 5 तलाक दिया। कितनी? 5 तलाक देने के बाद भी छठी मर्तबा लखने के लिए वजीद है। सोचिए जरा, वो औरत जरा दर्स में आना शुरू की थी, कुछ उसको दीन की सूझबूझ आई हलाल हराम की, तो उसने पूछना शुरू किया कि भाई क्या ऐसे हमेशा तलाक देते रहेंगे, रुजू करते रहेंगे? अल्लाह अकबर। तो पता चला कि 3 मर्तबा से ज़्यादा तलाक नहीं हो सकती, आदमी 2 मर्तबा रुजू कर सकता है, 3री मर्तबा रुजू नहीं कर सकता। जब मजलिस बैठी हमको बुलाया गया, तो शौहर से मैंने पूछा, अल्लाह के बंदे, मुस्लिम मुल्क का कहा है, अल्लाह के बंदे 5 मर्तबा तलाक तूने क्यों दिया, तुम्हारी बीवी तो कब तुम पर हराम हो गई? तो कहता क्या है शेख साहब, बात असली है, हम तो कभी पढ़े लिखे हैं नहीं, हमने निकाह और तलाक का मसला जो सीखा है इंडियन फिल्में देख करके की रखा, ये उसका जुमला था। इंडियन, शायद कभी निकाह और तलाक कोई फिल्म निकली रही होगी, तो वो शख्स कहता है कि हमने निकाह का और तलाक का तरीका किससे सीखा है, इंडियन फिल्म के जरिए। हमारी इतनी बड़ी नादानी है। अभी हम बताया उसको, हम इन लफ्जों में ताबीर कर सकते हैं कि उमर इब्नुल खत्ताब रजी अल्लाह ताला ने किसी को मार्केट में कानूनी तौर पर बिजनेस करने की इजाजत नहीं देते थे जब तक कि तजारत करने के मसाइल उसको मालूम। सोचा आपने, उमर इब्नुल खत्ताब क्या कहते हैं आज के समय, आज यही कहेंगे ना, सरकारी तौर पर लाइसेंस किसी का बनता ही नहीं था जब तक कि आज के इस्लाम ये ना साबित कर दे कि हाँ हमने तिजारत के मसाइल सीख लिया। और आज मामला कहां से कहां तक चला गया मेरे भाई, जिस तरह से हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद रखें, दुनिया से शिर्क मिटाने के लिए आए थे, कुफ्र मिटाने के लिए आए थे, जहां
तत्व गारद खून रेती मिटाने के लिए आए थे, कबर परस्ती सनम परस्ती मिटाने के लिए आए थे, वहीं साथ ही साथ मुआमलात निकाह और तलाक के जरिए जो औरतों पर जुल्म हो रहा था उसको भी मिटाने आए थे, और मार्केट में जो लेन देन नाजायज तरीके और एक दूसरे पर बतौर जुल्म होता था उन तमाम गलत तजारत और बिजनेस को मिटाने के लिए भी आए थे। और उसकी दलील, उसकी दलील अल्लाह अकबर, वैलुल्लिल मुतफ्फिफीन, वैलुल्लिल मुतफ्फिफीन अल्लज़ीना इज़ा क़तालू अलन्नास यस्तौफून वइज़ा क़तालूहुम औ वज़नूहुम युक्सिरून अला तज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबूसून। न नमाज का है न रोजे का, वो बेईमान जो मार्केट में कम वक्त देता है तो ज्यादा लेता है, और लेता है तो दवा के ज्यादा लेता है, डंडी मार, डंडी मार ना बेईमान, वो डंडी मारों के बारे में कुरान आयत नाजिल हो रही है। देखा वैलुल्लिल मुतफ्फिफीन, जहन्नम का वैल के दो माने, एक तो तबाह और बर्बाद हो जाए, और दूसरा माना अब्दुल्ला बिन मसूद का वैलुन फी वादिन फी कार जहन्नम, जहन्नम के गड्ढे में एक गड्ढा है, और कितना बड़ा गड्ढा कि अगर उसमें एक पत्थर छोड़ा जाए तो 70,000 साल उसको पहुंचने में लगे। वही वैल जो गड्ढा है, ये डंडी मार बिजनेसमैन जो हैं सबको उसी में डाल दिया जाएगा। जरा देखें बिजनेस, हम क्या सोचते हैं ऐसे लेके सामान खड़े हो जाए बेच लें, और बड़े अजीब से बात पूरी दुनिया के अंदर आयत नाजिल हो चुकी थी वैलुल्लिल मुतफ्फिफीन मदीने तैयबा में, वैलुल्लिल मुतफ्फिफीन आयत नाजिल हो गई, हिजरत के तकरीबन 7वें साल कुछ उसके आगे पीछे यमन कबीले दौस के एक शख्स को या उस कबीले के बहुत सारे लोगों को अल्लाह ने ईमान लाने की तौफीक नसीब फरमाई, जिसमें मशहूर सहाबी अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। जब ईमान लाए अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और इनके कबीले के लोग, तो बड़ा शौक आया काश मदीना जाकर के नबी से मुलाकात करें, अब बेकरार थे नबी से मुलाकात करें। काफिला लेकर के आए, आने लगे तो कश्ती और कहीं भटक गई, एक अरसे दराज के बाद रात को पहुंचे, रात को पहुंचे अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला के साथियों के साथ रात को मदीना पहुंचे। पड़ाव कहाँ डालते, कुछ मर्द भी हैं कुछ औरत भी हैं, कुछ बूढ़े भी हैं जवान भी हैं, और आए तो उसी मस्जिद नबवी में डेरा डाल दिया। बड़े शौक बड़े खुश थे कि अज़ान फजर होगी, नबी अलैहिस्सलाम बाहर तशरीफ लाएंगे, नमाज पढ़ेंगे पढ़ाएंगे, तो आंखें नबी के दीदार से मालामाल हो जाएंगी। कितनी तमन्ना कितनी ख्वाहिश लेकर के आए थे कि आज अल्लाह के रसूल मुलाकात हो गई। फजर की अज़ान हुई, लोग इकट्ठा हो गए और अल्लाह के रसूल नहीं आए, अल्लाह के रसूल आए नहीं। अब लोगों से पूछते हैं भाई अल्लाह के रसूल, भाई अल्लाह के रसूल तो इस वक्त खैबर में यहूदियों से जंग हो रही, वहाँ अल्लाह के रसूल गए हुए हैं, मदीने में अल्लाह के रसूल है ही नहीं, अल्लाह के रसूल कहाँ है इस वक्त, खैबर में। चलो कब आएंगे, अब तो अल्लाह ही जानता है कब लौटेंगे, जब जंग खत्म हो जाएगी तो वापस आ जाएंगे, सब्र करके अब आए हैं, अब जंग में तो नहीं जाएंगे, इंतजार करते हैं क्योंकि अल्लाह के रसूल नहीं आएंगे। अजान के बाद इंतजार की घड़ी पूरी हुई, जमात का वक्त हुआ, इमाम साहब आए नमाज पढ़ाने लगे, नमाज पढ़ाने लगे, और पहली ही रकात में सूरतुल फातिहा के बाद वैलुल्लिल मुतफ्फिफीन अल्लज़ीना इज़ा क़तालू अलन्नास यस्तौफून, जैसे आयत पढ़ी तभी तो बिल्कुल नए नए थे, मसला मालूम नहीं था कि नमाज बात करी जाए या रखी जाए, तो इनके जबान से निकल गया मेरे मोहल्ले का फला बन गया था उसका बेड़ा गर्क हो गया।
हमारे मोहल्ले में जो फला बनिया है वो तबाह और बर्बाद हो गया। क्यों? वो कमबख्त ऐसे ही करता है, लेता है तो दवा ज्यादा लेता है, वो देता तो। अब सारे नमाजी सोच रहे कौन बात कर गया नमाज के अंदर, कहाँ का बन गया है। तो मेरे भाई लोगों ने बताया बाद में कि नमाज में बात नहीं की जाती। हाँ नहीं, जैसे कुरान ने कहा हमारे मोहल्ले में एक बनिया है ऐसे ही करता है, उसने दो पैमाना रखा है। अगर कोई देने के लिए जाए तो बड़े वाले से लेता है, और जब देने के लिए जाता है तो छोटे वालों से। अल्लाह अकबर। मेरे भाई इसका मतलब पूरी दुनिया में कारोबार गलत तरीके से हो रहा था। और एक बात और बताएं दोस्तों, मार्केट का निज़ाम, लेन देन, बिजनेस और तिजारत का अगर ख़राब हो जाए तो जानते हैं ये इतना बदतरीन फसाद है कौम में, उम्मत में, मिल्लत में, शहर में, इतना ख़तरनाक बिगाड़ है कि जब शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ने लेन देन में और बिजनेस करने में बेईमानी और गलत कारियाँ शुरू की तो बाकायदा अल्लाह ताला ने शुएब अलैहिस्सलाम, है ना, शुएब अलैहिस्सलाम को बाकायदा मार्केट का निदाम दुरुस्त करने और लोगों को सही तजारत करने, गलत तजारत करने से मना करने के लिए अल्लाह ने बाकायदा एक नबी को भेजा। ये इससे अहमियत मालूम पड़ती है कि मार्केट का निदाम दुरुस्त होना कितना जरूरी है। तो दोस्तों अब आगे जरा सुनो, अब्दुल्ला इब्न मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु का कौल, अब्दुल्ला बिन अब्बास का, तिर्मिज़ी वगैरह की रवायत, वैलुल लिल मुतफ़फ़िफ़ीन, इस आयत के नादिल होने के बाद अहले मदीना के क्या रवैया रहा, मदीने वाले जो ईमान ला चुके थे सहाबा उन पर क्या असर हुआ। अब जरा सुने और दुआ करें कि अल्लाह हमको भी ऐसे ही बना दे। अब्दुल्ला बिन अब्बास क्या कहते हैं, ऐ दुनिया के लोगों, इन नहर मदीने कानू अखबसन्ना से कैलन, कानू अखबसन्ना से कैलन, ऐ लोगों दुनिया में सबसे बेईमान तिजारत करने वाले कौन थे, मदीने के थे। अखबसन्नास, मदीने के में की मार्केट सबसे बदतरीन मार्केट समझी जाती थी। लेकिन कुरान पाक की एक आयत नादिल हुई, वैलुल लिल मुतफ़फ़िफ़ीन, कहते हैं इसी एक आयत ने अहले मदीना के इस्लाम की, फकानू अहसनन्नास कैलन, दुनिया के सबसे अच्छे बिजनेसमैन बन गए। ये ईमान है, ईमान अगर दुरुस्त है जरा सोचे। इसीलिए अभी मैंने कहीं कहा दोस्तों, सारे आमाल के बिना और बिगाड़ का दारोमदार अल्लाह ने ईमान पर रखा है। आज लोग कहते हैं बस ये लोग बस जहां जाए तौहीद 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 तौहीद, अरे कुछ और मसाले बयान करने, तौहीद क्या, मुसलमान क्या कर रहा है उस पर। अरे अल्लाह के बंदे कभी सोचा नहीं हमारे मुआशरे में जितना बिगाड़, जितनी परेशानियां आई हैं ईमान की बिगाड़ को, तौहीद में खलल आने की वजह। क्यों? अल्लाह अकबर। अल्लाह क्या फरमाते हैं, अगर ईमान दुरुस्त हो, यहदी वमन युमिन बिल्लाह यहदी कलबा, जिसका दिल सही ईमानों में मोमिन बन जाए तो अल्लाह ताला उसके दिल की भी इस्लाह हो जाती है। और मुसनद अहमद बिन हम्बल की रवायत, अनस इब्न मालिक रदी अल्लाह तआला जो हदीस के रावी हैं क्या कहते हैं, अल्लाह सुन ने इरशाद फरमाया, ला यस्तकीमु ईमानु अब्दिन, ला यस्तकीमु ईमानु अब्दिन हत्ता यस्तकीमा कल्बहु वला यस्तकीमु कल्बहु हत्ता यस्तकीमा लिसानहु। ऐ लोगो, ला यस्तकीमु ईमानु अब्दिन हत्ता यस्तकीमा कल्बहु, जब तक आदमी का दिल दुरुस्त न हो तब तक उसका ईमान दुरुस्त नहीं हो सकता। और ईमान उस वक्त तक दुरुस्त नहीं हो सकता
हत्ता यस्तकीम लिसानहु, जब तक कि इंसान की जबान भी दुरुस्त न हो जाए। आप जानते हैं पूरे बनी इसराइल यहूदियों को देख लें, नबियों को उन्होंने कत्ल किया। जब भी किसी आलिम ने उनके मर्जी के खिलाफ कोई बात की उसको कत्ल कर दिया। अमर बिल मारूफ करने वाले उलमा, यहां तक कि अंबिया की बातें अगर उनके खिलाफ पड़ी तो यक्तुलून नबीयीना, नबियों को भी कत्ल कर डालते थे। इतनी बड़ी हरकत किसने किया? और समझना हो तो ऐसे समझें, पूरे मदीने में हमारे मशायख मौजूद हैं, 23 साल नबी अलैहिस्सलाम दावत का काम करते रहे, लेकिन किसी ने कत्ल करने की साजिश नहीं की। कुफार मक्का ने एक मर्तबा किया था, कब? जब मदीने में थे। उसके बाद दुनिया में कभी काफिरों ने साजिश नहीं की कि नबी को कत्ल करो। लेकिन दो मर्तबा आपको जहर दिया गया और दो मर्तबा कत्ल की साजिश की गई, तो कौन थे? यहूदी। एक मर्तबा तो जब आप गए दियत का मसला उठाने के लिए कि भाई पैसा दो, वादे के मुताबिक दियत देनी है, तो यहूदियों ने कहा बहुत अच्छा अभी करते हैं, असल में गर्मी बहुत ज़्यादा है, कमरे में बैठाने की जगह नहीं है, हवा नहीं लगी, ये दीवार के आड़ में साजा है, बैठ जाए, इससे अच्छी हवा आ रही है। अल्लाह रसूल बैठ गए। इतने में यहूदियों ने साजिश की, अच्छा मौका है इनको ख़त्म कर देना का, पत्थर लेकर के जाओ ऊपर ठीक इनके सर पे गिरा दो, ताकि देखा यहूदी। और फिर जंग खैबर में जहर किसने दिया? इतनी कौन सी हरकत है जो यहूदियों ने ना किया हो? ला तदालो तत्तरो खाइनत, आज तक पूरी दुनिया में फसाद फैलाने की जिम्मेदार कौन है? यहूदी। क्यों? अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया बिस्मा यअमुरुकुम बिही ईमान, असल में तुम्हारा ईमान बड़ा बुरा है, इसीलिए हमेशा बुराई ही का हुक्म देता है। सारे कसूर का जिम्मेदार किसको ठहराए? उनके ईमान। पता चल गया दोस्तों, ईमान अगर हमारा दुरुस्त हो तो सारी हमारी आंखें भी दुरुस्त, ना कान भी दुरुस्त, पैर भी दुरुस्त। यहां मामला होता है तौहीद का। इसीलिए अहलुल हदीस हमेशा सबसे ज्यादा जोर किस पर देते हैं? तौहीद और सुन्नत पर। अगर तौहीद अकीदा और अमल दुरुस्त हो जाए, आगे या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वकूलू क़ौलन सदीदा, ऐ ईमान वालो अल्लाह ताला से डर, अपना दिल दुरुस्त कर लो और अपनी ज़बान, युस्लिहु आमालकुम, बाकी तुम्हारे मुआशरे के सारे आमाल अल्लाह ने इन दोनों अमल की बरकत से अल्लाह खुद सही कर देगा। दोस्तों बात चल रही थी इस ईमान दुरुस्त। नंबर दो, इस्लाम ने हमें हुक्म दिया तिजारत की जरूरत है, बिजनेस की जरूरत है, कारोबार की जरूरत है, बगैर इसके कोई मुआशरा कायम नहीं रख सकता। किस आपके पास जो माल है हमें उसकी जरूरत होती है। हम गाड़ियों का कारोबार करते हैं, हमें गाड़ी की जरूरत है, लेकिन गाड़ी नहीं पैसा है। आपके पास गाड़ी है, हम उस गाड़ी के मोहताज हैं। मुमकिन है, मेरा ख्याल है इतना बड़ा बेंगलोर सिटी सब किसानों के गल्ले के मोहताज होंगे। शायद किसी के पास ज़रात नहीं होगी कि अपने घर का चावल और अनाज और गल्ला खाता हो। सब्जी का मोहताज, सारी गजाओं का मोहताज है, पैसा है, लेकिन जिस चीज़ की हमें ज़रूरत है वो किसी और चीज़ के पास है। तो बिजनेस इंसानी ज़रूरियात में से है, इंसानी ज़रूरियात में से है। इसीलिए हमें गैर के पास जो माल है जिसकी हमें ज़रूरत है, तो अल्लाह ने उसका माल हमारे ऊपर हराम करार दे दिया। हलाल कब होगा? इस्लामी बिजनेस के जरिए। इस्लामी अब बिजनेस किसको कहते हैं? इंग्लिश में बिजनेस कहते हैं बड़े,
बिजनेस क्या कहते हैं अरबी में, बड़े वज़रुल बड़े। अब बड़े किसको कहते हैं उसको समझें, एक बुनियादी वसूली चीजें जरा समझें तो बाकी इंशाल्लाह। हम तो समझते हैं कि इसके बजे फिक और बहर सारी जुजियात जो है उसे समझा देंगे या अगले सफर में रख लेना शेख। क्या शेख एक घंटे में हो सकता है? अरे भाई आप लोग तो हैं, ये तो मदरसे के मदरसे बताएं, हो सकता है कि 3 महीने में सिर्फ बुलूगुल मराम की बैक खत्म होती हो, तो एक दिन में तो बैक फिका फिके पूरा नहीं हो सकती। कुछ वसूल जो इस्लाम में वो हम आपको बता देते हैं, जरा सोचो मेरे भाई। अल्लाह ने फरमाया तुम्हें जरूरत है, वो माल तुम्हारे ऊपर हलाल हराम नहीं है, हलाल है, इल्ला अन तकूना तिजारतन, इल्ला ये कि क्या कर लो तुम तिजारत, और तिजारत भी कैसे हो, अंतरादिन दोनों की रजामंदगी के साथ। तिजारत बिजनेस तरफेन के रजामंदगी पर मौकूफ है, किसी पर दबाव डाल करके किसी की जबरदस्ती कीमत देके किसी का माल नहीं ले सकते। अब बिजनेस किसको कहते हैं दोस्तों? बिजनेस असल में ये बा है, क्या है जरा इसको बा बोलते हैं ना, जब कभी बात बड़ा सौदा करेंगे और सब्जी मूली वाला नहीं, 5 करोड़ का प्लाट खरीदा जमीन पक्की हाथ मिलाओ, यही होता है ना सर, हाथ मिलाओ पक्के करने के लिए क्या करते हैं, दोनों का हाथ फैलता है, इसीलिए उसका नाम हो गया बड़े। हाथ मिला करके बात पक्की करने वाली थी, ये तो है लोग भी माना शराई माना, जरा गौर से सुने, कीमत के बदले किसी का सामान लेना, किसके बदले, कीमत के बदले किसी का सामान लेना। आप जिसकी जो चीज ले रहे हैं वो नकदी हो या कीमत उसकी बन सकती है, उसकी कीमत बन सकती है, तो फुकहा कहते हैं कि समन के बदले बिदा यानी सामान, कीमत के बदले किसी का सामान लेना, इसी चीज का नाम क्या है बिदा। अब इसके बाद ये तिजारत इस तरह से हलाल करके किसी का माल चुरा करके खाना, झूठ बोल करके लेना, नकली माल दे करके लेना, खोटा सिक्का दे करके देना, धोखा दे करके देना, ये सारी चीजें हराम हो गई। क्यों? ये आपने असल में दगाबाजी और धोखे से काम किया। तो वह सामान दे करके कीमत दे करके किसी का सामान लेना अंतरा दिन, और दोनों रजा मंद हो। और ये भी सीख लें, वह ने इतनी अजीब से शक्लें रखी हैं, आपने वह तरफेन की रेदा दोनों, अरे भाई ये भी सुने ना, क्या सुनी, इतना गवाहों के सामने आप राजी हैं, उसके बाद कहा कि हाँ ठीक है ना भाई, तो भाई राजी होना चाहिए। अगर वो शख्स राजी नहीं तो आप अपनी कीमत वापस ले लें, वो चीज आपके लिए हलाल नहीं। और इस पर और सुने, अगर आपने की रजामंदगी की, कितनी बड़ी रियायत की गई है, अगर आप किसी से कोई सामान खरीदे और राजी है बेचने के लिए और आप लेने के लिए राजी हैं, दोनों राजी हैं ना, आपने पेमेंट कर दिया और सामान थैली में आपने ले लिया, समझे ये रजा कितनी जरूरी है, दिलों में कोई कराहत ना हो, आपने चीज पसंद की, उसने सामान दिखाया और आपने पसंद कर लिया, बिल भी बन गया, बिल भी फाड़ दिया गया कि अब कीमत आपने पूरी पेमेंट कर दी
और सामान भी आपने पैक करा करके रख लिया, लेकिन वहीं फिर आपका आपने सोचा भाई नहीं मैं ये चीज नहीं लूं। अजान का वक्त हो गया, बस क्या कहा, अब हमें ये पसंद, अब वो पछता रहा है कौन, बेचने वाला। एक ही पीस थी, मैंने बेच तो दिया, कल कोई आएगा तो दिखाने के लिए मेरे पास कोई सैंपल नहीं रह गया, अब वो ठीक है ना, कौन पछता रहा है। या खरीदने वाला कहता है भाई अभी तो काम चल रहा है, बेलवजह पैसा खर्च कर दिया, अब दोनों में से कोई ना कोई एक दिल में उसके खदशा पैदा हो गया लेने के, अब सोचता है कि वो बेचने वाला अगर उसको परेशानी है तो ना बेचता तो बहुत अच्छा था, या खरीदने वाला कहा अभी तो काम चल रहा था अगर ना खरीदते तो ज्यादा बेहतर था। तो अल्लाह के फरमाए अभी भी चूंकि दिल में खुशी नहीं है, अभी भी इस बय को कैंसिल करने का इख्तियार है। क्या ख्याल है, इसको क्या कहते हैं, बय ख्यार, इस्लाम ने इसको बय ख्यार, देखो अंतरादिम, दिल दोनों अपराधी हो उस पर तब वो इस्लामी बय होगी और नहीं तो बय नहीं। अब कभी ऐसा होता है कि अगर दोनों में से कोई पछता रहा है, अगर वापस ले ले, मसलन खरीदने वाला बेचारा पछता रहा है भाई वापस ले बहुत अच्छा है, आज तो कह देंगे भाई वापस लें या ना लें हम जिम्मेदार नहीं, हमने पहले से कहा था खूब ऊपर नीचे देख करके लो, ठीक है ना, अल्लाह अकबर। और आज दुनिया का कानून भी कहेगा, लेकिन इस्लाम क्या कहता है, अल मुतबायान बिल खियार मालम यतफर्रका, जब तक दोनों जुदा ना हो जाए तब तक दोनों को उस बय के कैंसिल करने का इख्तियार है। अगर इस्लामी कानून से करेंगे तो ये आपको फायदा होगा। अब और जरा सुने, अब अगर उसमें से खरीद बेचने वाला कहता है कि भाई मैं क्यों लूं, वापस लेना पड़ेगा, अगर वो इंसान अल्लाह अकबर दुकान के बाहर चला गया, दुकान के बाहर चला गया सामान लेकर, अब बय करने का अब इख्तियार खत्म हो गया, लेकिन फिर भी वो आदमी चाहता है मैं अपना क्या बताऊं खरीद ले, खरीदना नहीं चाहता, अगर वो वापस आए साहब, वापस करने का चांस तो खत्म हो गया है, लेकिन अगर आप वापस ले लेते तो बड़ी मेहरबानी होगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह सुनने शायद फरमाया अगर दुकानदार अपना सामान वापस लेके उसकी कीमत दे दे तो अकाल अल्लाह अथारत हो, अल्लाह ताला पिछली जिंदगी के सारे गुनाह उस बिजनेसमैन के खत्म कर देंगे। ये इस्लामी तिजारत है, आगे बात समझे। नंबर दो, एक दूसरा बड़ा अहम नुक्ता ये है कि इस्लाम ने अहल्लल्लाहुल बैया व हर्रम अर्रिबा, अल्लाह ताला ने बय को हलाल किया है, बिजनेस को और सूद को हराम किया है। अब बय कौन सी है भाई जिसमें सूद ना हो, और सूद ही पर बय हो रही तो इस्लामी बय हुई ही नहीं हो, नहीं समझे, वो तो इब्तदाही से सूदी कारोबार है। अहल्लल्लाहुल बैया, अल्लाह ने तिजारत को हलाल किया है, सूद यानी तिजारत के जरिए नफा लिया जा सकता है और सूद के जरिए नफा लेना हराम है, अहल्लल्लाहुल बैया। नंबर तीन बड़ा अहम मसलो भी याद रखें और इसको बहुत समझने की जरूरत है, टाइम खत्म हो रहा है। सामान बेचने के लिए जरूरी है कि जब आप सामान बेचें तो इस्लाम ने यह मुकर्रर किया वो सामान आपके पास मौजूद हो। आने फरमाया, एक साहब ने कहा हमने ये बेच दिया, आने फरमाया वो चीज कहां है, नहीं नहीं अभी मेरे पास नहीं है,
आपने खबरदार ला तबे मालैसा इंदक, जो चीज तुम्हारे पास नहीं है खबरदार उसको बेचना नहीं जब तक तुम्हारे पास आ न जाए। तुम्हारे पास सामान आ जाए उसके बाद उसको तुम बेचना। जो चीज तुम्हारे पास है ही नहीं है आप उसको नहीं बेचते। और बाद शक्लें जो जायब हैं वो मुस्तकिल नशिस्त में बे सलफ है और पता क्या है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें कुछ मखसूस शक्ल आती है कि सामान अभी नहीं है कीमत ले ले लेकिन सामान बाद में देगा, वो बे सलम और बे सलफ उसके अलग शक्ल है मखसूस। लेकिन माल ला तबे माल ऐसा इंदक, जो तुम्हारे पास सामान नहीं है उसका कारोबार नहीं कर सकते। और आज आज कुछ ही नहीं है, कंपनी वाला कहता है पैसा अभी जमा कर दें, सामान छः महीने का आएगा क्योंकि कंपनी बनाए कि तब। अब पैसा जमा लिया और माल कहा था कि 80% स्टील होगा और 20% उसमें मटेरियल में क्या होगा सरिये के अंदर ज़रा लोहा होगा ताकि मजबूत रहे। और सामान जब आया 3 महीने के बाद कीमत तो ले चुका है और इसने टेस्ट किया तो पता चला कि 80% लोहा है और 20% स्टील है। अभी बोला शेख यहीं इसी आगे अभी बेचारा कान पकड़ के 5 लाख का नुकसान हुआ। माल ऐसा वो चीज नहीं जो पहले मौजूद है, सामान लिया बहुत गलत है। 5 लाख दिरहम कितना, 5 लाख दिरहम और 1 लाख के यहां कितना बनेगा, मेरा 1 करोड़ बनेगा मेरा ख्याल से कि 20 लाख बनेगा, 20 लाख। इतनी बड़ी रकम जाये हो गई क्यों, सामान भेज दिया जब उसको टेस्ट कराया तो मालूम पड़ा कि माल नकली है। इसीलिए इस्लाम ने बड़ी ताकीद की है ला तबे माल ऐसा इंदक, जो तुम्हारे पास न हो उसको न बेचो। नंबर 4 एक और वसूल याद रखिएगा, वो बड़ा अहम है और इस पर बड़े बड़े केस भी हो जाते हैं, बड़े बड़े केस हाई कोर्ट तक जाते हैं। अल्लाह रसूल ने फरमाया ला तबे माला तमलिक, जब तक 100% तुम्हारी मिल्कियत में ना आ जाए तब तक उसको बेचना जायज नहीं। क्या ख्याल है, मिल के दाम होना चाहिए। आपने क्या कहा, ठीक है भाई ये मेरा बाप है ना, बूढ़ा तो हो ही गया है, 10 साल 20 साल में रहेगा, तो ऐसा करें हम अपना हिस्सा जो है वो 5 करोड़ में बेच दे, 5 करोड़ दे देना और बात मेरे बाप मरेगा हिस्सा बचेगा तुम लेना, मैं जा रहा हूँ जापान चला जाता हूँ हिजरत कर रहा हूँ। क्या ख्याल है, वो तो पैसा लिया चला गया, अब बाप मरा तो कहता हम तुमको पहचानते ही नहीं, उसका हिस्सा है, हिस्सा है बाप के ना तेरा हिस्सा है लेकिन मरने के बाद लेना। तो जिस चीज जो चीज अपनी मिल्कियत में ना हो उसको आप बेच नहीं सकते, 100% आपकी मिल्कियत में हो उसके बाद आप बेचेंगे तब वो चीज बिकेगी। नंबर 5 बहुत आज इसी पर कत्ल हो रहा है, खूनरेजी हो रही है, लूटमार हो रही है, वो क्या है मेरे भाई, अल्लाह सुन फर ला तबे अला भाई ये अखीक, अगर कोई इंसान तुम्हारा मुसलमान भाई कोई चीज खरीद रहा है बातचीत चल रही है तो जब तक वो इनकार ना कर दे खबरदार बीच में नहीं कूदना। क्या ख्याल है, आज बाजू का पलाट बिक रहा है इनकी, ये सोचते हैं कि अगर मैं खरीद लूंगा तो मिला हुआ है दूसरा खरीदेगा, पता नहीं कैसे पड़ोसी आए क्या हो मुश्किल आ, तो हम खरीद लेते हैं बाद में काम आएगा नहीं बनाएगा तो बाउंड्री घेर करके अपना हाथा बढ़ा लेंगे।
इनको पता चल गया इनके पास पैसा ज्यादा है, और बेचने वाले बता दिया भाई मैं बेच दे रहा हूं, बेच दिया कितने में, 5 लाख। अरे किसने, 6 लाख लो मैं अभी तुमको देगा। अल्लाह अकबर, आपने जाकर की क़यामत तक हराम होता रहेगा ये। ला तबे अला मा ला तबे मा अला बे अखी, किसी भाई का कोई भाई सौदा कर रहा है, खरीद रहा है, खबरदार जब तक वो लेने से इनकार ना कर दे बीच में नहीं कूदना। इल्ला कि बे ओ मैं यजीद हो, एक है किसी के भाव पर भाव खराब करना। और कभी ऐसा भी होता है 2 कौड़ी का आदमी है, खरीदेगा नहीं, लेकिन भाव खराब करने के लिए 5 लाख में तय कर रहा है। ये भी अरे साहब उसको छोड़े, 7 लाख में मैं बेचवाऊंगा, बस 50,000 को 6.5 हजार, हम 1.5 लाख का फायदा उठा देंगे। कुछ नहीं, मकसद था ये, खरीद ना सके भाई, भाव खराब कर दिया। अल्लाह, ये भी हराम कमाई है, हराम बिजनेस है, और हराम खा रहा है, खिला रहा है लोगों को। मैं कहता हूं हर वो अल्लाह ने हराम कर दिया जो हमारे दरमियान बुग्ज का इनाद का सबब बने। और मेरे भाइयों वो भी जरा सुने, नमाज बै के अंदर गरर नहीं है। क्या इस्लामी बै के अंदर पूछा गया, या रसूलल्लाह सबसे बेहतरीन कसम क्या है, बल्कि मुतवातिर हदीस हो गई है, इमाम मुंजरी रहमतुल्लाह ने तरगीब में कई रवायतें नकल की हैं। अल्लाह ने फरमाया कुल्लु बैइन मबरूर, दुनिया में सबसे अच्छा पेशा क्या है, भलाई सच्चाई के साथ का बिजनेस। कुल्लु बैइन मबरूर, बै तिजारत मबरूर, जिसमें कोई गुनाह और बुराई ना की गई हो, दगाबाजी धोखा देना। इस्लाम में बिजनेस का एक बहुत बड़ा वसूल ये है जो हमारे लिए हलाल किया गया है कि आप सामने वाले को धोखा ना दे, ना बिजनेस करने वाला और ना कस्टमर, कोई एक दूसरे को ना दे। नबी रहे साहब मार्केट में गए, मदीने तैयबा के मार्केट में गए, किस्सा मशहूर होगा, बारिश का जमाना था, और पुराने जमाने में गन्नू की बोरियत तो आती नहीं थी, देखे होंगे वो कपड़ा बिछा दिया जाता, उसी पर इतना बड़ा वो यानी टीला बन जाता था, बेच रहे थे। नबी अलैहि सलाम गुजरे, आपने उठाया, इत्तेफाकन अल्लाह करना था आपकी उंगलियां जरा अंदर घुस गई, हालांकि आप वही गन्नू देखने के लिए उठा रहे थे, उंगलियां अंदर घुस गई तो सारी उंगलियां गीली हो गई, आपकी सब गीली हो गई। आने फरमा महादाया साहेब ताम, अनाज और गल्ला गंदुम बेचने वाले, अनाज बेचने वाले, ये क्या है, ऊपर सूखा है, मेरी उंगलियां क्यों उंगली, मेरी उंगलियां क्यों गीली हो रही है। असल नहीं नहीं मैंने कुछ नहीं किया। अल्लाह रसूल ओ आसमान, बारिश हुई थी, उससे बारिश के कुछ यानी पानी छीटें हमारे अनाज पर आ गई, ये मैंने नहीं किया, ऊपर वाले की मर्जी से हुआ, मैंने पानी नहीं डाला, मैंने पानी नहीं डाला, पानी किसने डाला, बारिश ने, यानी मेरा कोई अमल नहीं। अल्लाह सुन फरमाए अफला जअलतहु फौका ताम, ठीक है तुमने नहीं किया, लेकिन तुम्हारा कसूर क्या है बिजनेस में, तुमने उसको नीचे रखा और सूखे अनाज को ऊपर रख दिया। अफरा जालतहु फौका ताम, अगर सच्चा ताजिर होता है अमानतदारी के साथ है तो भीगा ऊपर रख दे ताकि लोग देख लें, जिसकी मर्जी होगा खरीदेगा, जिसकी मर्जी होगी नहीं खरीदेगा। फिर आपने फरमाया मन गशना फलैसा मिन्ना, खबरदार एक वसूल आपने बयान किया, मन गशना फलैसा मिन्ना,
जिसने हमको धोखा दिया, हमको से मुराद मुसलमान, जिसने हम मुसलमानों को धोखा दिया, फलैस मिन्ना, वो हम में से नहीं होगा। तो दोस्तों इस तरह से बस एक मिनट, हाँ एक मिनट, दो मिनट, एक और, कितने वसूल हो गए? नंबर छह, हमारे इस्लामी वसूल जाब्ता, ताकि इसके बाद बिजनेस का बयान हो तो फिक्र तजारा समझ में आए। अल्लाह अकबर, अल्लाह ने शात्र माया, और जिसको जवामेउल कलिम में कहा जाता है, और जिस हदीस की उलमा ने बहुत बड़ी शरहें की, खास तौर पर इब्न रजब हम्बली रहमतुल्लाह ने, और इस हदीस को जवामेउल कलिम और इस्लाम की एक बुनियाद और सुतून करार दिया गया, क्या? ला ज़रारा वाला ज़िरार, ला ज़रारा वाला ज़िरार, अल्लाह, ना तुम नुकसान उठाओ ना किसी को नुकसान। आप बिजनेस करें, कारोबार करें, लेन देन करें, तिजारत करें, तो अल्लाह ये भी नहीं कहते आप नुकसान उठाएं, ना आप नुकसान उठाएं और ना किसी को नुकसान पहुंचाएं। आप भी अपने आप को नुकसान से बचाएं और दूसरों को भी नुकसान से बचाएं। ये तिजारत के कुछ बुनियादी वसूल हैं। इंशाअल्लाह हम तो यही चाहते हैं कि हमारे शेख मुआज, अल्लाह जज़ाए खैर दे, किसी मौके पर हाँ ठीक है तिजारत रख लें, वरना अगर हमको कहेंगे तो इंशाअल्लाह वक्त का इंतज़ार करें, लेकिन इसके लिए दो चार दिन चाहिए, एक दिन नहीं, एक एक घंटा रखें, शेख एक घंटा दो, एक दिन नहीं है, दिन में कहीं कहीं एक प्रोग्राम रख लेना, तो कहीं प्रोग्राम रखें, लेकिन ज़रा टाइम हो ताकि इनको भी इसमें सेट करने का मौका मिले। एक ही दिन सब बयान कर देंगे तो सब सेट नहीं हो पाएगा, इसमें अनसेट हो जाएगा, क्या कहते सिस्टम खराब हो जाएगा और सिस्टम डाउन हो जाएगा। तो उतना इसमें जितने भी सिस्टम जो है साथ है। अल्लाह ताला हमके तौफीक नसीब फरमाए। ये चंद बुनियादी चीज़ें हमने आपके सामने रखा है तिजारत के उपाय के वसूल, और फिर वही एक चीज़ याद रखिएगा, याद रखिएगा, यही वो मौका है जिसमें अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, तालाबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्ले मुस्लिम, हर मुसलमान पर इल्म हासिल करना फर्ज। कितना इल्म? इतना कि इंसान अपने आप को गुनाहों, बुराइयों, हरामकारियों से बचा सके। जो कर रहा है फतवा तो नहीं दे सक देने के लायक, लेकिन कम से कम मोटे मोटे हलाल और हराम जब इल्म उठ गया तो क्या कहते हैं, अरे भाई ये सब बातें अपने पास रखें मौलाना, आज ऐसे तिजारत करेंगे तो घर बैठना पड़ेगा, बिजनेस ही नहीं हो पाता, इसीलिए बरकत उठ गई। अल्लाह सुनने क्या फरमाया, सही है इनकी रवायत, दो पार्टनर, दो आदमी शराकत में काम करते हैं, एक का पैसा और दूसरे की मेहनत मुजारबत पर, या 50-50, अल्लाह अकबर, दोनों अल्लाह के नज़दीक बहुत पसंद है ये कारोबार। अल्लाह के सुन बारक, जो बारक अल्लाह, जो बारकुल्लाह फी है, उसके बिजनेस में अल्लाह बरकत देगा। कब तक? जब तक दोनों में से किसी की नीयत खराब ना हो जाए। किसी एक की नीयत खराब हो गई, चक्कर चलने लगेगा, अब अल्लाह सारी बरकत डालेगा। तो इस्लामी तौर तरीके पर हम बरकत करें, कारोबार करेंगे। एक सहाबी थे सेठ आदमी, वो जब भी कोई उधार लेता मांगता तो मना, ले जाओ, कब दोगे? फला दिन दूंगा, फला दिन। तो सुबह सवेरे ही फजर की नमाज पढ़ते और अपने गुलाम से कहते चले जाओ, आज उसने देने का वादा किया है, दे देना। और हमेशा कभी उनको नुकसान नहीं हुआ। तो लोगों ने कहा, बाबा आप क्या पढ़ के फूंक मारते हैं कि कभी कोई कस्टमर आपका पैसा लेके नहीं भागता, हैं? क्या करते हैं, आपका नुकसान नहीं होता, कोई भागता नहीं, आपका हमेशा सारा माल जितना देते वापस आ जाता। कहा कि हमारे कानों ने प्यारे नबी को फरमाते हुए सुना है, अल्लाहुम्मा बारिक लि उम्मती फी बुकूरिहा,
अल्लाह मेरी उम्मत की सुबह में बरकत दे दे, तो सुबह सवेरे जिसने देने का वादा किया है मस्जिद में नमाज पढ़ता हूँ और अपने नौकर अपनी औलाद को कहता हूँ फजर की नमाज पढ़ लिए सुबह सवेरे चले जाओ, बरकत का वक्त है वहाँ मिल जाएगा। और वाकई कहाँ बके जाएगा, अभी तो सोता होगा वो। साहब ही जाते पूछते भाई आते ने वादा किया है दे देता। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया कभी क्या होता है अगर नहीं दे पाएगा दूसरे देश जाओ, आज देने का वादा किया है दे दे तो बहुत अच्छा है, वरना पूछ लेना आइंदा कब दोगे, अगली तारीख डेट जो बताए नोट कर लेना वापस आ जाना। अल्लाह के रसूल फरमाते जब वो सेठ ताजिर मर गया तो अल्लाह ताला के सामने फरिश्ते पहाड़ों के बराबर गुनाह लेकर के आए, अल्लाह इसने इतना पाप किया है, बड़ा पापी है, इतना गुनाह किया है। अल्लाह फरमाते देखो ये मेरे बंदों के साथ आसानी करता था और मेरे बंदों को मोहलत देता था, इसलिए इसके गुनाहों को खत्म करो, मैंने भी अपने बंदों पर रहम करम करने वाले को मेहरबानियों से नवाज दिया। अल्लाह ताला से दुआ करो। लेकिन ये सब कब होगा, अगर हमारे पास इल्म होगा तब, वरना कौल शाफई के और हमारे यहाँ मसल मशहूर है शाफई कौल फिर कभी नी भाई हकीम खतरे जान और नी मुल्ला खतरे ईमान। अल्लाह मलिक तौफीक नसीब फरमाए। हम मात्र भी चाहेंगे जिम्मेदारों से मेरे ख्याल में कुछ ताखीर हो गई, और दुआ करते हैं अल्लाह ताला ऐसे ही आप लोगों के शौक को बाकी रखें और आइंदा किसी फुर्सत से मुलाकात हो ताकि तिजारत और उसके फिकह तिजारत पर कुछ गुफ्तगु हो, अगर शेख मुआत नहीं करेंगे तब इंशाअल्लाह। अकूल कौली हादा वास्तगफिरुल्लाह ली मिन कुल्लि ज़म्मिन वअतूबु इलैह।